अस्सलाम वालेकुम जगम भाई। वालेकुम सलाम। आज आपने कौन सा सिरप उठाया हुआ है? आज हमने कोरेक्स डी सिरप उठाया है। ये होता है खांसी के लिए, लेकिन ये सुकून के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं। अच्छा जी। ये जो अवाम है ये सुकून के लिए ये सिरप लेके जाती है। कोरेक्स डी के नाम से ये सिरप है, लेके जाती है, पीती है और सुकून करती है। लेकिन उनको सुकून फिर भी नहीं आता, अगले दिन फिर आ जाते हैं, कहते हैं सिरप दे दो हमें। उनको इस बात का इल्म नहीं है कि सुकून इन सिरपों पे, इन गोलियों पे नहीं है। सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। अल्लाह का जिक्र करो, आपको सुकून मिलेगा। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह।